दोस्तों आज मैं लाया हूँ आपके लिए एनवी का 5 किलोवाट का इन्वर्टर। तो इसके ज़रिए आप एसी भी चला सकते हैं, घर का मुकम्मल लोड चला सकते हैं और उसके अलावा समरसेबल भी चला सकते हैं। इसकी सबसे बड़ी खुबाई है ये 6 किलो सोलर पैनल से स्टार्ट होता है और 10 पैनल तक सपोर्टेड है। 6 से 10 बड़ी प्लेटें आप इसको लगाकर पूरा दिन जो है आप इसको एसी लगा सकते हैं और बगैर बैटरी के इस्तेमाल होगा। इसमें बैटरी नहीं लगता है, पूरा दिन जो है आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें 4 लगते हैं पैनल, 4 पिन होते हैं। 2 पे आप लोड लगाए और 2 पे जो है आप सोलर की कनेक्शन करें। सीरीज करके आप 6 प्लेटें ले आए तो 220 वोल्ट से ये स्टार्ट हो जाएगा। तो उसका बड़ा फैन होता है सिक्योरिटी के लिए, तो ये हीटअप जो है बर्दाश्त कर सकता है गर्मी का, और लोहा बॉडी में होता है और निहायत इसका कीमत भी मुनासिब होता है। हर चीज़ के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। इसके साथ हमारे